बेगर बॉय एंड मैजिक फ्रिज। बाहुपुरा नाम के गांव में पांडु नाम का एक भिखारी हुआ करता था। वो एक गांव में अंधे होने की एक्टिंग करके भीख मांगता रहता था। दूसरे गांव में हाथ ना होने की एक्टिंग करके भीख मांगता था। एक बार एक गांव में वो लंगड़ा होने की एक्टिंग करते हुए भीख मांगने लगा। अम्मा, अम्मा, प्लीज गिव मी भीख। I'm a beggar boy, I'm a beggar boy. Please give me भीख, please give me भीख। अम्मा, लेडीज एंड जेंटलमैन, अम्मा चूड़ीदार पहनी हुई बहन, कृति सनन की तरह बहुत खूबसूरत हो, भीख दे दो। भाई, आप एकदम ऋतिक रोशन की तरह हो भाई, भीख दे दो भाई। आप जितना भी चाहो दान दे दो, लेकिन वो बगल में जो किताब है ना उसमें लिख देना। प्लीज सर, आओ सर। कहकर भीख मांगता था। तब एक औरत आकर भीख देकर, भीख मांगते तो भीख दे देते ना, वो बुक में ये डिटेल्स लिखना क्या है? मैडम, एक पत्रकार की तरह आपने एक अच्छा सवाल पूछा है। क्यों मैडम, मैं हमेशा इसी तरह भिखारी रह जाऊं? मैं किसी दिन बड़ा करोड़पति बनूंगा ना, तब आपके सारे पैसे लौटाने आऊंगा ना, इसलिए कहा। वो चले जाने के बाद पांडु, पागल औरत, उनके फोन नंबर को सेल्स वालों को, रियल एस्टेट वालों को बेचूंगा तो बहुत सारे पैसे मिलेंगे, इनको नहीं पता। आओ भाई आओ, जेंटलमैन आइए, लेडीज आइए, भीख दीजिए, कहकर भीख मांगने लगा। इतने में वहाँ एक आकर 1 रुपया को प्लेट में डालकर, भाई आखिर क्या हुआ था? तुम लंगड़े कैसे हुए? डिटेल्स में कहो। एक फ्लाइट का एक्सीडेंट होकर मेरे पैर टूट गए सर, इसलिए ऐसा हो गया हूँ। कहा। कौन सा फ्लाइट? फ्लाइट नंबर क्या है? कौन सा दिन, कौन सी जगह, कब हुआ एक्सीडेंट के सारे डिटेल्स चाहिए। कहा। क्यों रे, तुम्हारे दिए 1 रुपए के बदले इतने डिटेल्स चाहिए तुम्हें? ये लो तुम्हारा 1 रुपए, जाओ यहाँ से, कहकर पैसे निकालकर फेंक दिया। वो पैसे लेकर, हाँ, 1 रुपया दान किया तो 5 रुपए मिले, कहकर खुशी से वहाँ से चला गया। इतने में वहाँ एक बूढ़ा आदमी आकर दान देकर, बेटा तुम्हें देखकर बहुत दुख हो रहा है। 2 पैर होने पर भी हमें इतनी तकलीफ होती है, तो बेचारे 1 पैर से तुम्हें कितनी तकलीफ हो रही होगी। अब मेरी परेशानी का मैं क्या बताऊं सर, बस जीवन कट रही है। आप जैसे दयालु लोग हैं ना, इसलिए। कहा। हमारा क्या दया है बेटा, वैसे सुबह से एक ही पैर पे खड़े होते हुए दर्द नहीं होता है, तब क्या करते हो? कहा। ये देखो, इस तरह अपने पैर बदल देता हूँ, कहकर खड़े हुए पैर को बदल दिया। बस बूढ़ा आदमी चकरा कर नीचे गिर पड़ा। कुछ देर बाद 2 आदमी एक फ्रिज को उठाकर वहाँ आकर उसके बगल में रखे, एक मोटा नोटों की गठरी को दान में डालकर, शाम तक इस फ्रिज को यहाँ पे रखा तो और पैसे देंगे, लेकिन एक कंडीशन है, कोई अगर आके पूछे तो ये तुम्हारा ही कहना होगा। ये फ्रिज तुम्हें जो चाहिए वो देता है, लेकिन तुम इसे मत खोलना। कहकर चले गए। वो जाने के बाद पगले, कोई पूछे तो बताना क्या है, अगर शाम तक तुम लोग नहीं आए ना, ये मेरा ही समझो। कहकर, ओ फ्रिज, मुझे एक अच्छा सेब का फल देना। बस फ्रिज से एक सेब बाहर आया। वो उसे लेकर खाया और बहुत धूप है। ए फ्रिज, मुझे बढ़िया सा एक कोल्ड ड्रिंक देना। बस फ्रिज से एक कोल्ड ड्रिंक बाहर आया। वाह, धूप में कोल्ड ड्रिंक पीने का मजा ही कुछ और है, लेकिन ये पागल लोग इसे खोलने मना क्यों कर रहे हैं? इसमें कुछ रहस्य छिपा होगा, इसलिए खोलकर देखना होगा कि क्या है। सोचकर फ्रिज ओपन करते ही उसमें से एक आदमी बाहर आया। उसके हाथ में एक सोने की बोरी थी। इतने में पुलिस वाले वहां भागते हुए आए। आते ही दोनों को गिरफ्तार कर लिए। वे पांडु से, क्यों रे, चोरी करके भिखारी के भेष में घूमोगे तो सोचा कि पकड़े नहीं जाओगे? तुम एक एक तरह से भेष में एक एक गांव में भिखारी के रूप में घूमकर चोरी करते हो, ये तुम्हारे साथ है ना? अरे कांस्टेबल्स, दोनों को सलाखे के पीछे डाल दो, कहकर पुलिस ने ऑर्डर दिया। बस जो काम उसने किया ही नहीं, उसके लिए पांडु को जेल भेज दिया गया। गोल्डफिंगर, उसका नाम समीर था। वो फिल्मों का दीवाना था। जब तक वो सेकंड शो फिल्म नहीं देखता था, उसे रात को नींद नहीं आती थी। समीर को नली वाली वड़ियां, जिसे गोल्ड फिंगर्स कहते हैं, बहुत पसंद था। सेकंड शो सिनेमा देखकर घर लौट रहा था। एक दिन अपने उंगलियों में गोल्ड फिंगर्स डालकर एक एक करके चबाकर खाते हुए जा रहा था। दूर से एक व्यक्ति ने समीर और उसके लंबे उंगलियों को देखकर, बाप रे,
इसकी उंगलियां इतनी लंबी हैं, ऊपर से ये अपनी ही उंगली खा रहा है। ये यकीनन आदमी नहीं है, जरूर कोई भूत होगा। बाप रे, भूत भूत कहकर वहाँ से भाग गया। अगले दिन समीर चौपाल पर अपने दोस्तों के साथ गप्पे मार रहा था कि एक दोस्त ने आकर, अरे क्या तुम जानते हो कि अपने गांव में एक भूत घुस आया है? अब अपने गांव की यही हॉट टॉपिक है। अरे चुप कर यार, हर रोज रात को मैं सेकंड शो देख कर आता हूँ, मुझे तो कोई भूत नहीं दिखता। अरे सच कह रहा हूँ यार, कहते हैं कि उस भूत के लंबी लंबी उंगलियां हैं और वो भूख लगती है तो अपनी ही उंगली खा जाता है। अरे बकवास बंद करो यार, कभी किसी भूत को अपनी ही उंगली खाते हुए तुमने देखा है? क्या पता, पर आज रात को कितना सच है पता चल जाएगा। चलो देखते हैं। उस रात को भी समीर सेकंड शो सिनेमा देखकर घर लौटते हुए गोल्ड फिंगर्स को उंगलियों में डालकर चबाते हुए आ रहा था। ठीक उसी समय कुछ गांव वाले पेड़ के पीछे छिपकर ध्यान से देख रहे थे। अरे डर लग रहा है यार, अगर उस भूत ने हमें देख लिया तो। अरे चुप कर यार, मैं इस टेंशन में हूं कि वो भूत है या भूतनी। क्यों बे, इस टाइम क्या ये जरूरी है कि वो भूत काला है या गोरा है, नर है या मादा? अरे डिटेल्स ऐसे पूछ रहे हो जैसे तुम शादी रिश्ता करने आए हो। पहले शांत हो जाओ, अगर उसने अपनी बातें सुन ली तो हम गए काम से। समीर गोल्ड फिंगर्स खाते हुए जा रहा था। समीर को देख के वे तीनों, देखा भूत कितने आराम से जा रहा है। हाँ यार, उसकी उंगली देखो कितनी लंबी है, लगता है उसे बहुत भूख लगी है। बेचारा अपनी ही उंगली खा रहा है। समीर को कुछ आवाज सुनाई दी, बस वहां छिपे तीनों, बाप रे मर गए, उसने हमें देख लिया, चलो भागो यहाँ से कह के भाग गए। अगले दिन समीर चौपाल पर बैठा था कि उसका एक दोस्त, अरे कल रात को गांव वालों ने उस भूत को अपनी आंखों से देखा है। अच्छा, बेचारों ने कहाँ देखा है? अरे सिनेमा थिएटर वाली सड़क पर ही देखा था उन्होंने, रात के ठीक 12:30 बजे। सिनेमा थिएटर रोड? अरे उस वक्त तो मैं वहीं था। अरे कहते हैं उस भूत को बहुत भूख लग रही थी, अपनी उंगलियों को खुद ही खा रहा था। उस टाइम पर अगर तू दिखाई देता तो वो तुझे भी खा जाता। समीर मन में, कहीं मुझे तो ये लोग भूत नहीं समझ रहे हैं ना? यूं उसे शक हुआ दोस्त से, अच्छा इतने सारे लोग गए थे ना, तो भूत ने पीछे मुड़कर नहीं देखा? अरे देखा ना, ये लोग डरकर वहां से भाग आए। मन में, तो ये बात है, ये लोग मुझे भूत समझ रहे हैं। चलो ये लोग मानते हैं कि भूत है, चलो थोड़ी देर के लिए इनके साथ मस्ती करते हैं। उस रात को एक घर के खिड़की के पास हाथों में गोल्ड फिंगर्स लगाकर उन्हें चबाते हुए समीर कहकर उंगलियों को दिखाते हुए, दरवाजा खोलो, मुझे बहुत भूख लगी है। अरे भूत भाई साहब, हमें छोड़ दो, हमारी नई नई शादी हुई है, ये फ्रूट्स ले लो। उसे खिड़की के पास रखो, बस। बहुत सारे फल ले आए। समीर ने उन फलों को एक थैली में डालकर लेकर वहां से चला गया। यूं समीर हर रोज एक घर के पास जाकर उन्हें डराकर खाना ले जाने लगा। एक रात को हमेशा की तरह समीर एक खिड़की के पास भूत की तरह बात कर रहा था कि एक भूखा कुत्ता समीर की उंगलियों में लगे गोल्ड फिंगर्स को देखकर भाव भाव कहके भौंकने लगा। समीर कुत्ते को देखकर, बाप रे कुत्ता, ये इस टाइम पर यहाँ क्यों आया? ए डॉगी, अभी सोए नहीं क्या? यहाँ क्यों आए हो? नाइट ड्यूटी है क्या? कुत्ता फिर भाव भाव कहके भौंकने लगा। बस और भी कुत्ते आए। लगता है कि ये कुत्ता टीम लीडर है, इनकी पूरी टोली यहाँ आ गई है। मुझे तुरंत यहाँ से भागना होगा, नहीं तो मुझे खड़े खड़े खा जाएंगे। यूं सोचकर गोल्ड फिंगर्स को वहीं फेंक कर वहाँ से भाग गया। उस घर का मालिक, अच्छा तो इस भूत को कुत्तों से डर लगता है, यूं उसने सोचा।
अगले दिन चौपाल पर समीर अपने दोस्तों के साथ बैठा था तो समीर, और क्या खबर है, उस भूत का क्या हुआ? अरे सुना है कि वो भूत भाग गया, उसे कुत्तों से डर लगता है, इसीलिए अपने गांव में सब ने कुत्ते पाल रखा है। कुत्ता पाल रहे हैं? फिर तो वो इस जन्म में वहां नहीं आने वाला। तब से समीर कभी सेकंड शो सिनेमा देखने नहीं गया।